हेलो दोस्तों, वेलकम टू द माई चैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज हम दूसरे स्टेशन पे हैं। आज हम आपको दिखाने वाले हैं रेलवे डबल लाइन ब्रिज का काम दूसरे स्टेशन पे हो रहा है। यहाँ पे स्टेशन बगल में ये देख सकते हैं आप, रेलवे डबल लाइन का ब्रिज का जो सारा काम है लोहे वाला, आप देख सकते हैं पूरा एकदम लोहा वगैरह ब्रिज का जो है पूरा लोहे का ब्रिज रहेगा। सारा काम यहीं पे हो रहा है, देख सकते हैं आप।